अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाहिद हसन। आप देख रहे हैं मुशी गेमिंग वाईटी। तो अब इसमें हम करने वाले हैं स्नैपिंग शूट। तो ये हमारा पहला शिकार है, इसके हमने दिल के ऊपर फायर करना है, ये यहाँ के। और ये देखें इतना प्यारे तरीके से ये स्नैपर की गोली जा रही है और इसके सीधा दिल के अंदर बॉडी शॉट है और हमारा शॉट बहुत ही अच्छा गया। और ये दूसरा शिकार हमारे सामने है। अब हमने इसको IR ऑन कर लेना है। IR ऑन करने के बाद हमने स्कोप ऑन करना है। स्कोप के बाद हमने डायरेक्ट इसके हार्ट के ऊपर ही एम लगा के और इस तरह से ये हो गया नॉक डाउन। और उसके बाद हम आ जाएंगे अपने दूसरे शिकार के पास। ये रहा हमारा दूसरा शिकार जो कि पेड़ की दूसरी तरफ है। तो हमारे पास है स्नैपर। तो भाई ये पेड़ शेड़ कुछ नहीं देखती, इसने पार होना है। और ये देखें हमारी शॉट, स्नैपर की शॉट है और बहुत अच्छी शॉट जा रही है। ये सीधा हार्ट की, वेरी गुड शॉट। ये हमारी हो गई 3 शॉट। पहले हम IR ऑन कर लेंगे, उसके बाद ये हमारा शिकार है, इसके हमने हार्ट के ऊपर करना है और नॉकडाउन हो गया। उसके बाद हम आ जाएंगे अपने दूसरे शिकार की तरफ। ये हमारा दूसरा शिकार यहाँ पे है। IR जूम स्कोप खोल लेंगे स्कोप। ये नॉकडाउन क्यों नहीं हो रही? कोई इसने शील्ड और ये बेहतरीन शॉट और ये सीधा दिल के ऊपर। 150 हमें डॉलर मिलने से और हमारी बहुत अच्छी शॉट थी भाई। अब हम करने वाले हैं शिकार एलिफेंट का। तो इसमें हम जूम, वेरी गुड शॉट। अच्छा, इसके बाद ये रहा एलिफेंट। वाह भाई वाह, क्या शॉट जा रही है। स्नैपिंग की ये चीज़ ही बहुत अच्छी लगती है और ये बहुत अच्छी गेम है। आप इसको खेल सकते हैं और मज़े करें इससे। अब हम करने वाले हैं शेर का शिकार। और ये इस बार हम स्कोप नहीं खोलेंगे, हम इसको ऐसी शॉट करेंगे। अच्छी शॉट है फिर भी हमारी। और इसके बाद हमारा दूसरा शेर कहाँ पे है? ये रहा। ये दूर है, इसके लिए थोड़ी सी स्कोप खोल लेते हैं हम। बस के हेड शॉट मारते हैं अब। हेड शॉट हेड शॉट हेड शॉट। ओ भाई रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। ओ भाई ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और ये शॉट देखते हैं कहाँ पे लगने वाली है। ये सीधा दिल के बाद, वेरी गुड। और शेर जो है वो नॉकडाउन हो चुका है और हमारी जो था ये मिशन कंप्लीट हो चुका है। तो यार ये हमारा शिकार है, इसको हमने जो नॉकडाउन करना है तो सीधे यहाँ पे करना है। तो ये हो गया नॉकडाउन। और उसके बाद ये रहा हमारा दूसरा शिकार और इसको हम फुल जूम के साथ मारने वाला है। ओ भाई साहब, लग तो गई है भाई, अब पता नहीं लगी कहाँ पे है। बहुत ही उम्दा तरीके से ये सीधा हेडशॉट हो गया। ये भी कंप्लीट।